लेट्स मेक रेस्टोरेंट स्टाइल चिली पनीर। जिसके लिए एक बाउल में हमें पनीर लेना है। फिर पनीर को मैरिनेट करेंगे हम, जिसके लिए हम पनीर के अंदर रेड चिली स्लरी, ब्लैक पेपर, सॉल्ट एंड कॉर्नफ्लावर ऐड करके इसको मैरिनेट करेंगे। कॉर्नफ्लावर की हम डबल कोटिंग करेंगे। यहाँ पे डबल कोटिंग के बाद उसको रेस्ट दे के फिर हमें शैलो फ्राई करना है पनीर को। देन ऐड पनीर वन बाय वन in a pan and wait till it's shallow fried. Take a pan, heat oil, add garlic, ginger and green chilies and after that add onion and capsicum, saute it well. इसके बाद black pepper and salt ऐड करेंगे and then mix well. Then we'll add sauces. सॉसेस के लिए आप कैप्शंस में डिटेल्स देख सकते हैं। एंड देन ऐड अ कॉर्नफ्लावर स्लरी। कॉर्नफ्लावर स्लरी के बाद टॉस योर पनीर इनटू अ पैन। Then add red chili and then toss it and serve your hot and spicy restaurant style chili paneer and enjoy.